न्यूज7 सिरप स्लो पॉइजन नहीं खबर प्रसारण पर तुरंत एक्शन मोड को आसी सोनपुर पुलिस आज सहर विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ कर 3 जन को गिरफ्त कर गिरफ अभियुक्त माने सोनपुर नरसिंह बुडेक कन्हई उर्गे और ध्रुव महला से निकटर 10 बोतल कफ सिरप 3टी स्ट्रिप टैबलेट 600 टंका एवं कार जबत होइछे। जिलार विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ जारी रहिबो बोली पुलिस कहिछि। गतकाली न्यूज7 स्टिंग पर एक्शन मोड को आसीथिला स्वास्थ्य विभाग। स्वास्थ्य मंत्री नव दास कहते बेआईन कफ सिरप कारोबार घटना सारा राज्य में जोरदार धरपकड़ हेबो। विभिन्न स्थान में रेड करा जाय लाइसेंस रद्द करा जिवो। केवल पश्चिम ओडिशा नुहे सारा राज्य में यह धरपकड़ चलिबो। जेउठी बिना प्रेस्क्रिप्शन रे एक कफ सिरप दिया जाउछि तार तदंत करा जाय संपृक्त दोकानी विरोध में कार्यानुष्ठान हेबो। बेआईन कफ सिरप बेपारी उपरे लगाम लागिबो। दोषी विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान हेबो बोली स्वास्थ्य मंत्री नव दास कहते। एने अधिक सूचना देव आम सहित फोन आम सोनपुर प्रतिनिधि धीरेन्द्र दानी। धीरेन्द्र, ये जो घटना वर्तमान सामना को आसी पुलिस आज 3 जन को गिरफ्त करी तेज आम कहीपर ये 3 जन केवल मोहरा मात्र किंगपिन अलग जगह अच्छी ना सूर्य आम कह खाली नुहति मोहरा मात्र देखा सुवर्णपुर जिले में जो कफसिर बेपार चली दीर्घ दिन चली आज नुह दीर्घ दिन कितु एपरी चली पूरा यहाँ गोटे राकेट काम दूसरी खाली 3 जन गिरफ्त कर ठीक नुहे आहरी अच्छी मुख्य जे किनपिन अच्छे से भी सुरक्षित अच्छे आप कहवा जो स्लो पॉइजन जो चली कफ सिरप दिन दहाड़े चली विभिन्न दुकान मान बिना प्रिस्क्रिप्शन बिक्री होती कहवा आम निश्चित भाव में आउ संपुक्त अच्छा पुलिस कहूँ आमको सूचना देती आउ गिरफ्त कर विभिन्न समय चढ़ाऊ कर गिरफ्त कर सूचना देती आमको जहाँ पुलिस। धीरेन्द्र, ये आउ गोटे बड़ कथा आसूची जे जो निर्दिष्ट कफ सिरप बेपार करा जाउची सेठी जो माने बेपारी अच्छे से अंकुश लगे दरकार अच्छी जे कौन बेपारी निर्दिष्ट एतिकी परिमाण कफ सिरप रखिपारे ताठू रखिपारे ना एमती किसी नियम आसवा उचित भावुं कि आप निश्चित भाव में देखो कफ सिरप बेपार जो चली पूरा खोलम खोला चली विभिन्न मेडिसिन दुकान मान रखुंट आणुंट बाहर खाली जिलार नुह विभिन्न जिलू आसूची बाहर जिलार सोनपुर जिला को आसी आज नुह दीर्घ दिन बेपार चली निश्चित भाव आम कहवा जो बेपार बेपारी लगाम लगे कथा कौन ड्रग्स इन्स्पेक्टर हूँ कौन विभाग अधिकारी कौन तदंत करूना रेड करूना कि खबर आम आसला एक्शन मोड को आसला बर्तमान आम न्यूज7 स्टिंग ऑपरेशन है आज गतकाली ठारू पुलिस विभिन्न जगह चढ़ाऊ कर चढ़ाऊ कले गतकाली धरा पड़ी 3 जन को गिरफ्त करमको पुलिस सूचना देती आहरी गिरफ्त कर चढ़ाऊ जारी रही जहाँ सूचना दी। निश्चित धीरेन्द्र, ये आउ गोटे कथा कहीपर निश्चित भाव सोनपुर पुलिस को आम धन्यवाद दबा जे से एक्शन को आसिले कि ये आउ गोटे कथा आसूची न्यूज7 जितेबाला देखागला स्टिंग ऑपरेशन आम देखलु सिरप स्लो पॉइजन स्टिंग पर एक्शन आसूची किंतु ता पूर्व कौन प्रशासन पाखे खबर नहीं ना निश्चित भाव खबर कहीं पुलिस भागे प्रशासन भागे खबर अच्छी किंतु खबर विभिन्न समय आगुरी दिन चढ़ाऊ कर कि पर्याप्त नुहे एवं किंतु आम देखुँ विभिन्न जगह चढ़ाऊ कर प्रथम ही खबर आनीला स्लो पॉइजन चली विभिन्न बेपार चली आज दीर्घ दिन बेपार चलते पुलिस विभिन्न समय पदक्षेप ना किंतु गतकाली आम जहाँ पुलिस आमको सूचना देते आम 3 जन को गिरफ्त कर आहरी खबर आहरी विभिन्न जगह चढ़ा जारी रही सूचना दी पुलिस। धीरेन्द्र, ये आउ गोटे कथा आसूची जे केवल सोनपुर नुहे पूरा पश्चिम ओडिशा जब देखा बलांगीर कहतु बरगढ़ कहतु संबलपुर कहतु ए सबूर नेटवर्क कोटी ना कोटी छत्तीसगढ़ सहित लिंक रोचे छत्तीसगढ़ मैंने जी आम पाखे खबर अच्छे से कम रेट्रे ए माल उठाउछन्ति कि सेठू निश्चित भाव में देखो खाली बेपार सोनपुर कि सम्बलपुर कथा कहना राज्य बाहर आसूची विभिन्न जगह कम दाम आसिक विशेषकर युवगोष्ठी आम कहवा देखो स्लो पॉइजन जो कफ सिरप अच्छी आप किसी मेडिसिन व्यवहार होगा कथा कि पूरा युवगोष्ठी पूरा लगी पड़ी जहाँ आप देखुए गतकाल जो गिरफ्त नुआ उपाय करुले खोला माने कफ सिरप को कौन जगह जार रखिक खोला बेपार काले धरा पड़ जदि बोली आउ गोटे नुआ तरीका कर खोला आकार बिक्री कर युवगोष्ठी से आकृष्ट होकर पूरा जीवन बर्बाद हो जाए कफ सिरप लगे निश्चित भाव में रोग लगे कथा स्लो पॉइजन जो मेडिसिन आकार व्यवहार कथा किंतु आज गोटे निशा कारबार व्यवहार होती जदि ड्रग्स कथा देखा ड्रग्स चरस या बर्तमान कफ सिरप डेंजर हो गलानी
निश्चित भाव में ड्रग्स और कफ सिरप भी डेंजर होगा देखो विशेषकर युव गोष्ठी और से युव गोष्ठी खाइला से विभिन्न प्रकार कार्य मान अनैतिक कार्य कर विभिन्न समय युव गोष्ठी विशेषकर युव गोष्ठी आकृष्ट होती कफ सिरप रे निश्चित भाव धीरेन्द्र रेड्डी आउ गोटे कथा आसूची जे स्वास्थ्य विभाग और नार्कोटिक्स डिपार्टमेंट एमाने मिलित भाव चढ़ाऊ कले हुए तो आउरी किछि सुफल मिल पारता बोले भावुछु निश्चित भाव में देखा देखो ड्रग्स ये गोटे ड्रग्स इन्स्पेक्टर अच्छा पुलिस विभाग अच्छे आम कहवा कथा ड्रग्स इन्स्पेक्टर जो अच्छा जो विभाग रही तदन करवा कथा से विभिन्न जगह चढ़ाऊ करवा से पूरा स्थाणु आम कहवा दिने चढ़ाऊ करा खोलम खोला बेपार होची विभिन्न मेडिसिन दुकान बिक्री होची विभिन्न बजार छोट छोट कहवा आम गुजराती छोट छोट पान दुकान बिक्री सोनपुर आम विभिन्न निश्चित भाव धीरेन्द्र जो कथा कहले छोट छोट पान दुकान अवेलेबल अच्छे बर्तमान कफ सिरप तेणु स्वास्थ्य विभाग और नार्कोटिक्स डिपार्टमेंट निश्चित भाव या प्रति जत्नवान होबार आवश्यकता रही है पुणी थे धन्यवाद दबु सोनपुर पुलिस को जे से एक पदक्षेप नेले आम टीवी चैनल माध्यम जिते से सिरप स्लो पॉइजन नहीं आम खबर प्रसारण कलु तुरंत से एक्शन नहीं तेणु सोनपुर पुलिस निश्चित भाव धन्यवाद पात्र किंतु यह सहित किंग पिन पाखक जबार आवश्यकता रही जो मानक धराई केवल मोहरा मात्र सबु थर ये मोहरा मान धरिकी आम चुप बसी पड़ू किंतु आशा करवा अंततः यही थर आम किंग पिन